हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो मैं RS200 का मोबिल चेंज करना है मुझे, और उसका सामने वाला जो ब्रेक पैड है वो भी चेंज करना है मुझे। तो मैं जाऊंगा यहाँ से, मेरा यहाँ पे 108 मार्केट पड़ता है, वहाँ पे जाके मैं मोबिल और ब्रेक्स को चेंज कराऊंगा। और मैंने मोबिल पहले से ही फ्लिपकार्ट से मंगाया हुआ है, वो आ गया है, मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो में। और ब्रेक शू भी मैंने लिया है। तो ओरिजिनल वाला ब्रेक शू मुझे यहाँ पे नहीं मिला, तो मैंने लोकल ही ले लिया है, क्योंकि एकदम ब्रेक शू एकदम पूरी तरह से घिस गया है, मुझे चेंज करना है इमीडिएटली। तो आपको वीडियो में सब कुछ दिखाता हूँ, तो चलो। तो मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया था, ये देखो इसका, ये मैंने पहले अनबॉक्सिंग किया था, ठीक है। अनबॉक्सिंग मतलब इसको देखा था मैंने खोल के कि अंदर ठीक है कि नहीं। तो ये है मोटोल का 7100 इसका मॉडल है, ठीक है। तो इसको मैं साइड में रखता हूँ। तो आप पहले बिल देख लो, ये फ्लिपकार्ट का दिया हुआ बिल है, बॉक्स के अंदर मिला मुझे। इसको पड़ा है मेरा ऑफर में, इसको 712 रुपीज़, ठीक है। तो इसको मैं साइड में रखता हूँ। तो आप इसको देखो, इसमें 20W50 है, ठीक है, इसका जो गेज होता है। तो ये 4 स्टॉक मोटर ऑयल है, ये पूरा सिंथेटिक है, ठीक है। तो ये मुझे RS200 में 1200 का मोबिल लगता है, ठीक है। तो इसमें 1 लीटर है। तो इसके लिए मैंने एक पहले से ही ख़रीद के रखा था, वो है ये, ठीक है। तो ये भी सेम ही है। तो इसमें से मैं क्या करता हूँ, जब मोबिल चेंज करता हूँ, इसमें से 200 करके निकल के, और ये जो 1 लीटर है ये उसमें मैं पूरा डाल देता हूँ। तो इसमें से यहाँ से मैं 200 निकल के डाल के मैं 1200 कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये है मेरा ऑयल है, इंजन ऑयल। तो ये हमारा ऑयल फिल्टर है, ये HR का है, ठीक है। तो इसमें जो मॉडल है ये तीनों गाड़ी में लगता है, एक NS200 में हो गया, ठीक है, और मेरा RS में भी लगता है, और पल्सर 220 में भी लग जाता है, ठीक है। तो इसका मुझे प्राइस जो पड़ा है ये 30 रुपीज़, ठीक है। ये 30 रुपीज़ था, उसमें भी मुझे 5% का डिस्काउंट मिला, ठीक है। जो मेरा बाजाज का जो फ़िल्टर है ना, तो वो और ये दोनों सेम ही है, और इसका परफॉर्मेंस मुझे सेम ही लगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसका वो जो बाजाज का जो फ़िल्टर है वो मुझे पड़ता है 75 में, 75 रुपीज़, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसका जो परफॉर्मेंस है तो ठीक ही है, ठीक है, उसके साथ पूरा बराबर है। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, ये जो फ़िल्टर है मैं पूरा जो मोबिल डेन करता हूँ मैं तो सब में चेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं इसका जो बजट है कम है थोड़ा, ठीक है, तो मैं यही डालता हूँ, ठीक है। तो चलो गाइस, दिखाता हूँ, ठीक है, मोबिल चेंज करने जाता हूँ, तो आप देखते रहिए। तो ये हम आ गया मेरा जो सर्विस सेंटर है, तो सर्विस यहाँ से गाड़ी सर्विस कराता हूँ, ठीक है। इसमें से काम कराता हूँ यहाँ से। ये अल्पोना बाइक सर्विस सेंटर, ठीक है, यहाँ पे सब काम होता है। तो आप यहाँ पे आके काम भी करा सकते हो, ठीक है। ये जो यहाँ पे जो काम करता है ना भैया, ये बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है। तो मैं यहाँ से ही हमारा जो बाइक है वो इसमें मोबिल डेन कर रहा है, ठीक है। तो मैं आपको दिखाऊँगा कैसे मोबिल डेन करता है इसमें। पहले इस मोबिल का नाट है, ऐसे निकल रहे हैं, वो जो बड़ा मोबिल है इंजन का, वैसे ही है।
फिल्टर आता है ऑयल का, भैया वो निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखो आप ऑयल का कंडीशन देख सकते हो, ठीक है। ये देखो, ये पूरा पूरा नहीं, ठीक है। भाई को मैंने पूछा तो उन्होंने बोला कि ठीक है मोबिल। मैं क्या करता हूँ, मैं जो मोबिल है मोटूल का, ठीक है, मैं तो 2 हज़ार रन करके चेंज करता हूँ न्यू मोबिल, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, तो इंजन भी अच्छा रहता है गाड़ी का, ठीक है। और वो जो मोबिल का जो परफॉर्मेंस वो भी अच्छा होता है और माइलेज भी मुझे अच्छा होता है, ठीक है। अब इधर से वो जो फिल्टर है उसको निकालेगा। Evidente fast forward. Korea meeting. ब्रेक चलाने के लिए इसका ब्रेक चेंज होगा। इसको का हालत देखो, एकदम पूरी तरीके से घिस गया है इसमें। ये देखो कुछ नहीं बचा इसमें, इसका जान हालत सब निकल गया। भैया तेल से इसको साफ कर रहे हैं। शॉप था, मैं ब्रेक शू लेने गया था, तो उसमें मुझे ये ब्रेक शू दिया, तो ओरिजिनल वाला नहीं था उसमें, ठीक है। तो वो बोला कि बेटर क्वालिटी है, ओरिजिनल का बड़ा वाला है, तो मैंने ब्रेक शू ले लिया, ठीक है। तो ये मुझे बड़ा 50 दिया है, तो भैया ने मुझे दिया 180 रुपीज़, ठीक है। तो ये मैं दिखाता हूँ आपको ब्रेक शू, ये देखो इसमें ये वाला ब्रेक शू है।
अभी इसमें नया ब्रेक शू डालेगा, उसके लिए जो ब्रेक शू का जो लीवर होता है ना, ये वाला पुश करके ये जो सिलेंडर होता है तो ये दोनों अंदर जाता है, तो इसको ब्रेक शू लगाने के लिए इसको अंदर करना पड़ता है। तो यहाँ से मेरा जो नया ब्रेक पैड है वो यहाँ पे लगेगा। ये देखो अभी नया ब्रेक शू डाल रहा है यहाँ पे, आप देख सकते हो। आज मोटर से दिखती जो है मेरा डिस्क का जो ऑयल है वो चेक कर रहा हूँ। भाई तो मेमोरी कार्ड बड़ा फुल होएगा। ভিডিও করে তো ফোনে নিয়ে নিই, ইউটিউব করে আমার তাহলে ভিডিও শেয়ার মিয়াল जो मुझे लग रहा है देखो अब ये देखो ये जो मेरा मोबिल है ये वहाँ पर आए तो मेरा पुराना वाला से 550 लिया, इसमें 550 ले रहा है क्योंकि ये जो मैंने खरीदा था ये बहुत दिन से मेरे पास पड़ा था इसलिए। तो 1 लीटर क्या है आप देख लेगा देखिए।